ऐसा झटका दे के यहाँ पर देखिए ना, वहाँ पर केप देखिए, केप उसको दोबारा घूम रहा है, एक राउंड हो जा रहा है पूरा। तो इसका प्रॉब्लम जो है यहाँ पर ना चालू होता है। तो चलो इसका प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। अभी देख रहे हो काफ़ी बैलेंस इसका बिगड़ा हुआ है, हिल ऐसे पूरा हिला के देगा, ऐसे देख रहे हो। वहाँ पर आपको एक प्रॉब्लम पहले से दिखाता हूँ, इधर देखा पंखे इस तरीके से ये पोजीशन में था, और आपको दिखाता हूँ पंखे का नट कैसा कटा है। देखिए पूरा ये कट चुका है यहाँ पर पंखे का झटका। हेलो दोस्तों, कमलेश इलेक्ट्रिशियन में आपका स्वागत है। और आज का टॉपिक दोस्तों आपको बताएंगे, ये फ़ैन है देख सकते हो, और ये फ़ैन में क्या प्रॉब्लम है आपको बताऊं। यहाँ पर ऑन करके आपको चेक करके दिखाता हूँ। इसका साउंड सुनिए पहले। जैसे कि हम लोग पंखे को ऑन करते हैं ना, यहाँ पर हल्का सा झटका दे रहा है और इसका आवाज़ ज़्यादा आ रहा है। तो काफ़ी यहाँ पर प्रॉब्लम है। इनको जब रात होता है सोते हैं तब उतना समय नहीं, ये काफ़ी आवाज़ आता है। तो इसको सॉल्व करना है अभी, और आज की वीडियो में आपको पूरा डिटेल बताएंगे किस तरीके से इसको रिपेयरिंग करेंगे। देखिए पंखे अभी रुकने देते हैं, उसके बाद आपको बताएंगे। भाचा उसको पंखे को रोक दो, तेज पंखे को रोका है, छोड़ दो इसको। जैसे हम लोग स्विच ऑन करेंगे अभी देखना आवाज़ कैसा आएगा। देख रहे हो ऐसा झटका दे के यहाँ पर देखिए ना, वहाँ पर केप देखिए, केप उसको दोबारा घूम रहा है, एक राउंड हो जा रहा है पूरा। तो इसका प्रॉब्लम जो देख रहे हो काफ़ी बैलेंस इसका बिगड़ा हुआ है, हिल ज़्यादा रहा है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे आज की वीडियो में आपको पूरा डिटेल बताएंगे। देखो कैसा हो रहा है ये पूरा ऊपर से क्लेम जो है बिल्कुल वहाँ पर रबर कट गया है, और काफ़ी डेंजर है। आपको बता देता हूँ, जैसा ऐसा हिलना चालू हो गया मतलब पंखे कभी भी वहाँ का नट जो है टूट के गिर सकता है। ऐसा जैसे कि चल के उसको ये हो जाता है, और उसके बाद ये पंखे जो है गिर जाता है। देखिए तो ऐसा प्रॉब्लम होता है। हम लोग सही टाइम में पहुंच गए यहाँ पर, तो इसको हम लोग को सॉल्व करना है। सिर्फ सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ का जो है पंखे को निकालेंगे। ठीक है, पंखे निकालने के बाद क्या करेंगे, हम लोग को पीओपी को काटना है, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी जगह हो गया ना वो। तो ऊपर में क्या होगा, रबर कट गया, तो अपने को पूरा पाइप चेंज करना है अभी। तो देखिए पंखा देख रहे हो झुल्ला बन गया है, ऐसा होता है प्रॉब्लम। तो आज की वीडियो में आपको पूरा डिटेल बताएंगे कैसे इसको सुधारा जाता है। तो इसका दो उपाय रहता है। एक अपना यहाँ पर नहीं तो पैकिंग डाल दो। पैकिंग डालेंगे तो क्या होगा, ये बस हिलना बंद हो गया। कभी नट तो प्रॉब्लम हो गया, रबर करिए, उसको चेंज नहीं कर सकते टेम्परी। सामने वाले बोलेंगे काटो मत यहाँ पर, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर पीओपी सीट है, इसको हम लोग को कटिंग करना है और इसको पूरा 100% प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे अभी। तो ये देखिए ऐसे झूल रहा है, तो इसको हम लोग को चेंज करना है अभी। तो पूरा पंखे को अभी उतारने वाले। चल उतार दे पंखे को। तो चलो पंखे को उतार दिए। तेज पकड़ भांचा, उसको रख दिए। सबसे पहले अपने को जो है यहाँ पर आपको केप नज़र आ रहा है, इस सबको खोलना है। तो हम क्या करेंगे, इसको हम लोग को कटिंग करने वाले हैं अभी। चल इसको कटिंग कर, पहले पीओपी को कटिंग करने वाले हैं। एक आरी ब्लेड लेंगे, देख रहे हो अभी हम लोग सीट को काटने वाले हैं, पीओपी सीट को, क्योंकि डबल लेयर है इसलिए तेज का आरी ब्लेड नहीं पहुंच पा रहा है। ठीक है, एक पार कर दिया, दो पीस है वहाँ पर, क्योंकि डबल ग्रुपिंग बना है यहाँ पर। तो इसको भी कटिंग करें। तो हम लोग आरी ब्लेड में स्क्वायर में पूरा इसको काट रहे हैं अभी तेज काट रहा है। उसको अंदर डालना है अभी। बिल्कुल ग्राइंडर नहीं चलाना, मना किए यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर पूरा डस्ट हो जाएगा फोटो लोग में। तो इसीलिए हम लोग मशीन नहीं चला रहे हैं यहाँ पर, आस्ती से करना है इसको। काफ़ी मेहनत लग रहा है, तेज का पसीना निकल गया पूरा इसको काटने में। तो देखिए पहले आरी ब्लेड को हल्का सा पतला उसको अंदर घुसाना है, और उसके बाद एक एक करके काटना है। सिंगल लेयर रहता तो कट जाता। ये टोटल हो जा रहा है हमारा 20 mm करीब। ठीक है, 10 mm का हमारा MDF बोर्ड रहता है, तो ये 20 mm करीब हो जा रहा है। तो मोटा ही ज़्यादा हो रहा है, दिक्कत जा रहा है हल्का सा। फाइनली दुकान से अभी ख़रीद के लाए ब्लेड, और आरी ब्लेड से हम लोग इस पतले वाले से अभी काटने वाले। इसको बोल रहा था डबल वाले में काट रहा है, डबल काम कर रहा है। देखिए इसको अंदर डालेगा ये, और काफ़ी आसानी से ये कटिंग हो जाएगा।
देखिए काफ़ी आसान से इसमें हो गया। काफ़ी देर से इसको बोल रहा हूँ मैं, इसको कर, ब्लेड पतला वाला लेके आ और इसको कटिंग कर। उड़ रहा है भैया। हाँ उड़ेगा हल्का, सब में चिपकेगा, देखना उधर नहीं जाएगा उतना। चल इसको देखिए, ये काट दिया ये, इसके बाद इधर एक तरफ भी काटना है। देखिए इस तरीके से पूरा अभी कटिंग करेंगे अभी। चलो फाइनली ये कटिंग हो चुका, हल्का सा बचा हुआ अपना। उसके बाद इसको खोलने का तरीका आपको दिखाएंगे कैसे इसको खोलते हैं। कटिंग होने के बाद ये ऑटोमेटिक ये खुल जाएगा, देखना। और सीट को फिर दोबारा अपने को पैक भी करना है। खुल गया, हल्का सा बचा हुआ है। पकड़ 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 पकड़, देख रहे हो यहाँ पर दो सीट लगा था। यहाँ पर 12 mm का है, देख रहे हो कितना मोटा है। हम लोग बोल रहे थे 10 mm, अभी पतला आता है। पहले का है पीओपी, कम से कम 10 से 11 साल हो चुका है यहाँ पर। और अभी तक ये फैन रोड चेंज नहीं हुआ है। हम लोग पूछे उनको घर वाले से, तो बोले 10 से 11 साल हो चुका है, अभी तक फैन रोड चेंज नहीं हुआ है। इसका हालत आपको दिखाता हूँ अंदर जाके, ठीक है। आपको फ़ोन अंदर लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो गाइस देख रहे हो यहाँ पर फाइनली आप देख सकते हो, यहाँ पर इस तरीके से प्रॉब्लम हुआ है हमारा। यहाँ पर रबड़ नहीं है, तो ये पंखा ऐसा हिल रहा है पूरा। तो ये इसका कारण आपको बताऊँ क्या होता है। यहाँ पर रबड़ पैकिंग ढीला रहता है और कट जाता है, उसके बाद जो है ऐसा प्रॉब्लम आता ही है। पंखे लोग झटका देना चालू हो जाता है स्टार्टिंग में, तो ये काफ़ी रिस्क है, आपको पता ही है। और ये देखिए कभी भी नट ये टूट सकता था बिना रबड़ का, इसीलिए हम लोग यहाँ पर पीओपी को कटिंग किए और अभी हम उसको चेंज करने वाले हैं। देखिए काफ़ी रिस्क से आपको बताऊँ, ये नट पूरा ढीला है ऐसा। तो अभी हम इसको सॉल्व करने वाले हैं। कैसे सॉल्व, इसको पूरा काट दिए, उसके बाद यहाँ पर नया क्लैम डालेंगे अभी और देखते हैं पाइप लुक को चेक करेंगे कैसा है उसका। तो कोई बात नहीं, हुक तो मजबूती होगा ऐसा लग रहा है। और उसके बाद अभी हम चेंज करते हैं इसको, क्लैम लुक को, और ये सब कवर को खोलते हैं अभी। तो क्लैम को बाहर किए, क्लैम का हालत देख रहे हो कैसा है। पूरा यहाँ पर नट ढीला हो गया था। देखिए यहाँ पर आपको ये लॉक पिन नहीं रहता है ना, तो ज़रूर ये पंखा निकल जाता है। यहाँ पर लॉक पिन था बोल के ये सेफ्टी था। ठीक है, नट कैसा कटा है देखिए, पूरा ये कट चुका है। यहाँ पर पंखे का झटका दे दे के यहाँ पर नट लॉक उसको खोला गया है, तो ये ऐसा इस टाइप का कंडीशन निकला है। तो पंखे का गिरने का चांस रहता है इसी पोजीशन के हिसाब से। देखिए यहाँ पर नट लॉक कैसा कटा है। ये जो है ये अपना तो नीचे वाला है, ये ऊपर का पॉइंट है, हिल रहा था बार बार ऐसे घूम के, तो कट रहा था ऐसा। तो चलो हम तो इसको चेंज करेंगे, नया डालेंगे। पुराने वाले को निकाल देते हैं, इसके लिए नया लेके आए और उसको डालें। दोस्तों आपको बताते हैं, यहाँ पर हम लोग सामान लेके आ गए। ये देख सकते हो क्लैम, हेवी क्लैम लेके आना है और नॉर्मल केबल। ये क्लैम को नॉर्मल वाले को नहीं लगाना है, हेवी वाला लगाना है। ये वाला रबर वहाँ कट गया है पूरा और इसको हम लोग को लगाना है, ठीक है। उसके बाद हम लोग लेके आए, देख सकते हो यहाँ पर पीओपी पाउडर है 1 kg का, और ये रेसा है। तो रेसा को क्या करने वाले हैं, वीडियो को बिल्कुल ही स्किप ना करना, नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा। ये पीओपी स्क्रू, इसको भी क्या करने वाले हैं आपको पता है। ये तो जान ली क्लैम लगेगा पंखे में, और इन लोग का क्या काम है। ये पट्टी है पीओपी मिक्स करने का। चलो स्टार्टिंग करते हैं अभी। ये हम लोग को क्लैम पहले लगाना है, अभी क्लैम को खोल लेना अच्छे से और टाइट करना है अभी। ये केवल यहाँ पर जो है होल किए, उसी के थ्रू अपने को क्लैम को लगाना है पंखे का। तो लगाने के बाद आपको दिखाते हैं, तेज लगाने के बाद बताना अपने को। तो आपको बता देता हूँ, जब भी आप पंखे लगा रहे हो तो अच्छे से पाना से टाइट करना है अपने को, ठीक है। ये देख सकते हो टी पाना है, टी पाना में काफ़ी अच्छे तरीके से टाइट होता है। इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा, आप भी परचेस कर सकते हो। यहाँ पर 10-11 सबसे ज़्यादा यूज़ होता है पंखे के लिए, और हेवी पंखा रहता है उसमें 13 नंबर का होता है, ठीक है। तो ये जो है टी पाना में अभी टाइट कर रहा है तेज। कितने नंबर लगा, 10 नंबर लग गया। 11 हम लोग दोनों निकाल के रखे ताकि कोई सा भी नट लगे तो उसमें ये टाइट कर दिया फैन रोड को। और देखते हैं यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर हम लोग नया वाला लगा दिए और लॉक भी लगा दिए। 2-2 नट लगा के रखे हैं ताकि कुछ भी प्रॉब्लम मत हो यहाँ पर। और हम लोग यही देख सकते हो, यहाँ पर पहले कितना हिल रहा था, अभी देखिए कितना हिल रहा है। पहले पूरा घूम जा रहा था, ठीक है। ये जो है रबर क्लैम ख़राब था, रबर का नट लोग प्रॉब्लम हो जाता है। यहाँ पर केबल का ये जो है ना, देखिए, तो देखिए केबल के ऊपर, वायर के ऊपर देखिए, यहाँ पर जो ये हमारा ये रबर है ना, रबर वहाँ बिल्कुल नहीं था, ठीक है। तो यहाँ पर रबर लगने के बाद देखिए बिल्कुल, ये तो अब
अब इसको सुधारना अपने को, ऊपर वाले को क्लैंप सुधार दिए अपन। और उसके बाद ये देख रहे हो ये क्या है, हिल रहा इधर इधर, ठीक है। तो हम लोग कैसे सुधारेंगे इसको, जल्दी बताओ, जिसको पता है इसको बताओ कैसा सुधारना है, जल्दी कमेंट करके बताओ, ठीक है। इसको हम लोग सुधारने वाले हैं, अब वीडियो पे देखते रहिए आपको किस तरीके से इसको सुधारने वाले हैं। और ये पीओपी जैसा काटे ना उसको फिर से वैसे ही पैक करने वाले हैं अभी, ठीक है। ये हो गया काम अपना, और ये जो है क्लैंप भी लग गया। उसके बाद इसको पैक कर दें, उसके बाद देखते हैं पंखे का इसका डंडी भी अभी पैक करेंगे। होल दिख रहा है आपको, होल दिख रहा है, उसको भी पैक करेंगे अभी हम लोग। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो पीओपी के डब्बे में ले लिया अभी, ठीक है, 100 ग्राम कुछ करीब। और अभी हम लोग ये रेसा आपको दिखाए थे ना, ये रेसा का भी काम है, आपको बताते हैं कैसे करने वाले हैं। पहले पीओपी डालेंगे, इसके बाद रेसा को डालेंगे, रेसा के बाद तेज के ऊपर डाल देंगे समझ रहे हो ना क्या करने वाले हैं हम लोग। तो चलो ये इसको पहले इसको करने देते हैं। अभी पानी लेने गया भांचा अपना, और ये पट्टी लेके आए, पुट्टी करेंगे आज, इलेक्ट्रिकल काम छोड़ के पुट्टी करेंगे। क्या करेगा, पुट्टी करेगा, तेज पीओपी काम करेगा, पुट्टी वट्टी ले आया, पीओपी काम करेगा। अच्छा पानी ले आया, तो चलो इसको मिक्स कर रहे हो, खोल। तो हल्का सा गीला नहीं करना है इसको बिल्कुल। यहाँ पर बिस्लरी ले आए अभी, बस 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 बस, देख रहे हो हम, समझ रहे हो ना। चल इसको हाथ से घुमाना, पूरा ये चटनी बना रहा तेज, आज इसी का पार्टी आज। तो देख रहे हो यहाँ पर चटनी बन रहा है, ओवरनाइट नहीं करना है आज, अभी खाएगा अभी, देख रहे। इन लोग को आज ओवरनाइट काम करवाना था, इन लोग को जाना है रावण दहन के लिए जाना है ना। तो दोस्तों जिसको रावण दहन देखना है खरियार रोड का जाइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हुआ है, और मेरा कमलेश ब्लॉग में आपको मिल जाएगा रावण दहन का वीडियो खरियार रोड का दशहरे का। तो चलो जिस टॉपिक में हम लोग काम कर रहे हैं, रेसा ले लिए, और यहाँ पर पेस्ट जो बनाए थे ना उस रेसा पे अभी हम लोग डालने वाले हैं। रेसा ज़्यादा हो गया करे, हाँ ठीक है डाल इसको। तो देखिए वहाँ से गिर जाएगा बोल के होल से। अब हम लोग जो रेसा बनाए ना उसको अंदर डालने वाले हैं, डालने के बाद आपको दिखाएंगे कैसे उसको पैक करने वाले हैं। अभी हम पट्टी का काम आ चुका, अभी रेसा बना दिया और डाल भी दिया, और पीओपी करने वाला है। पीओपी कहाँ करेगा, जो होल लोग को बंद करेंगे पूरा। आज तो पीओपी वाला बना दी इन लोग को, और पुट्टी वाला दोनों बन गया आज। तो दोस्तों आप देख सकते हो किस तरीके से यहाँ पर होल था और उसको हम लोग पूरा बंद कर दिए, और यहाँ पर किस तरीके से जाम किए आप देख सकते हो। इसको हिलाने से भी हिल नहीं रहा है, और ऊपर में रेसा कैसे डालें आपको दिखाते हैं। यहाँ पर पूरा ऐसा पूरा सील पैक कर देते हैं, ठीक है, बिल्कुल हल्का सा आवाज़ नहीं आना चाहिए। और उसके बाद देखिए यहाँ पर मैं इसको जो है आपको पूरा हिला के हाथ से दिखा रहा हूँ, देख रहे हो हिल रहा है, आपको मेरा फ़ोन हिल रहा है बस कैमरे से। तो ये देखिए ऐसा हिला रहे हैं, बिल्कुल ही हिलने वाला नहीं है। तो ये 100% जुगाड़ है, बता दे रहा हूँ, ये पूरा परमानेंट जुगाड़ है। इसके बाद बिल्कुल हिलने डुलने वाला नहीं है। तो हम जो है अभी इसको जो है अभी क्या करने वाले हैं, अभी ये तो पूरा फाइनली पीओपी से अभी जाम कर दिए हैं, 100% व्यवस्था है, आप देख सकते हो। और ये हो गया काम। उसके बाद ये जो हम लोग कटिंग किए थे, पी स्क्रू लाए थे उसी के लिए आपको बताएं। यहाँ पर हम लोग चैनल डालने वाले हैं, और आपको चैनल नहीं दिखा रहे थे। चैनल क्या है, कहाँ से लाए भांचा, बॉम्बे से लाए। ये हम घर पे नहीं था, किसी के यहाँ पीओपी का काम चल रहा था, दुबई लेने गया था, तो इसको लेके आया है। तो अभी 1 फीट का हम लोग को डालेंगे अंदर, और आपको बताएंगे कैसे इसको करने वाले हैं। अभी इसको अंदर डालेंगे। तो देखिए यहाँ पर इसको जो है डालेगा अंदर। बता देता हूँ, यहाँ पर भांचा लोग को आता नहीं यहाँ पर लगाने के लिए चैनल पट्टी। तो मैं गया वहाँ पर, और आप देख सकते हो दोनों तरफ हम लोग को स्क्रू लगाना ताकि चैनल को पकड़ सके। एक तरफ नहीं लगे वैसा लग रहा है, वहाँ पर चैनल पर लग गया। और उसके बाद देखिए यहाँ पर हम एक बोर्ड लेंगे, जिसको जो बोर्ड कटिंग किए थे ना, ये हमारा पीओपी सीट जो निकाले थे, इसका बोर्ड जो है उसको हम लोग को लगाना है। तो हम लोग 2 जगह स्क्रू मारेंगे चैनल पे, ताकि चैनल पे जाए और ये फिक्स लटक जाए और फिनिशिंग हो जाए। तो ये देख सकते हो यहाँ पर जो है प्रॉब्लम था, तो उसको हम लोग सॉल्व कर दिए अच्छे से। और हम लोग
कटिंग किए थे, ताकि अभी फिर से इसको रिटर्न पैक कर दे, हल्का सा होल कर देते हैं और हल्का सा यहाँ पर पुट्टी से काम होगा ना, उस समय ये फिनिशिंग हो जाए। तो 2 ही स्क्रू पे हमारा ये जो है सीट जो है हम लोग कटिंग किए और लटक जाएगा, और जैसा था वैसा ही फिर से रिव्यू दिखने वाला है। ठीक है, तो अभी देखिए 1 स्क्रू लगाएं, उसके बाद 2 स्क्रू लगाने के बाद आपको सामने कैमरा लेके दिखाते हैं कैसा इंटरफेस आ रहा है हमारा स्क्रू लगने के बाद। दोस्तों आप देख सकते हो जैसा था उसी तरीके से हम लोग फिर से इसको पैक कर दिए। आप देख सकते हो, आपको समझ आएगा किस तरीके से हम लोग होल मारे अभी। तो देख सकते हो यहाँ पर ये इस तरीके से हम लोग जो खोले थे ना उसी को पैक कर दिए, और हल्का सा अभी टचअप करना पड़ेगा पीओपी से, अभी हम करवा काम हो जाएगा हमारा। तो इसको पैक करने दो पीओपी से हल्का सा, उसके बाद दिखाता हूँ। तो चलो एक बार ट्राई करके देखते हैं। फाइनली ये तो सूख गया होगा, और ये देख सकते हो हम लोग जहाँ पर कटिंग की थी इसको ही फिनिशिंग कर दी। इसको घसाई करके हल्का सा प्राइमर करना पड़े, क्योंकि पीओपी वाइट ये हल्का सा ग्रे कलर दिखता है ना, वाइट नहीं दिखता। तो पुट्टी पीओपी करेंगे तो इन लोग ये कर लेंगे, बाकी काम हम लोग कर दी। इतना ही फिनिशिंग कर सकते हैं हम लोग, और बाकी काम जो है पीओपी जो पुट्टी वाले आएंगे वो कर देंगे। ठीक है, तो ये देख सकते हो यहाँ पर हम लोग जो पाइप जो है कैसा था कंडीशन, और अभी देखिए कैसा कंडीशन है। और इसको देखिए मैं हाथ से इसको हिला रहा हूँ, ऐसा इसको प्रेशर कर रहा हूँ, देखिए बिल्कुल नहीं हिल रहा है। तो मतलब ये सक्सेस हो गया हमारा, ये काम जो है 100% सक्सेसफुल है। आप देख सकते हो जितने भी इलेक्ट्रीशियन मेरा वीडियो देख रहे हैं ना, ऐसा काम बिल्कुल कराना। जितने भी जिनके यहाँ आपको काम करना रहता है ना, ग्राहक के यहाँ जिसको भी काम करना रहता है कस्टमर को, तो ये 100% ये काम कराना। ठीक है, ताकि ये जो है आपको प्रॉब्लम मत हो, ना इलेक्ट्रीशियन को कुछ बोले ना पीओपी वाले को कुछ बोले। दोनों को मैं बोल रहा हूँ, पीओपी वाले हो चाहे इलेक्ट्रीशियन हो, जो मेरे वीडियो देख रहे हैं ना, ऐसा वाला काम बिल्कुल करना। रेसा डाल के इसको बिल्कुल जाम कर देना, ताकि ये पंखे बिल्कुल नहीं हिलना चाहिए। ठीक है, और ये देख सकते हो पूरा ये बिल्कुल नहीं हिलने वाला। अब ये जाम हो गया, अब पंखे लगेंगे हम लोग। ठीक है, अब पंखे अभी इंस्टॉलेशन करेंगे और पंखे चालू करके आपको देखेंगे। तो पंखे साफ चल रहा है अभी। चल सूखा कपड़ा से पोंछ दे उसको, और ये तेज़ जा रहा है कवर को ये करेगा, और कवर में को नीचे आ रहा है उसको टेप लगा दे रहा है। अंदर में टेप लगा, कवर नीचे आ जा रहा है तो उसको अपने को टेपिंग कैसे करना है आप देख सकते हो। इसको भी टेक्निक आप देखिए, अंदर में टेप लगा देना है 2-3 राउंड करके। ठीक है, ज़्यादा नहीं, 2 से 3 राउंड करना है। और उसके बाद देखिए केप कैसा लटकेगा आपको दिखाता हूँ। ये देखिए नीचे में बिल्कुल टेप नहीं मारना पड़ता। अभी नया लगा था हमारा, उसको पूरा नया वाले को स्क्रू लगाना है, बिल्कुल पुराने वाले यूज नहीं करना है। पुराने वाले हम लोग फेंक दिए और ये नया वाले को लगाना है। तो डबल नट है इसमें भी। तो देखते हैं अब कैसा इसका पंखे का जो है हवा मिलता है। काफ़ी बोल रहे थे हवा कम भी आ रहा था, हिल भी रहा था, काफ़ी डेंजर था, काफ़ी दिन से ये प्रॉब्लम है। तो इसको हम लोग को सॉल्व करने आए अभी। तो चलो इसको हम लोग सॉल्व तो कर दिए, अब पंखे लगा के अभी फाइनली जाते हैं। और देख रहे हो यहाँ पर खाना खाने का टाइम हो गया हम लोग का, उसके बाद भी हम लोग इसको काम करें। 3:30 होने वाला, भी 3:15 हो चुके। हम लोग 2 बजे करीब आए थे यहाँ पर। अपने को जो है अच्छे से टी पाना लगाना है और टाइट करना है। ठीक है, बिना पाना का बिल्कुल काम नहीं करना। पंखे का क्या होता है, नट ढीला रहता है और कटना चालू हो जाता है। कैसा होता है आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर पुराने वाले नट है ना, ये हिल के ऐसा कटता है। तो ये हिलना नहीं चाहिए, ऐसा हिलना नहीं चाहिए, तो ये कट जाएगा ऐसा। तो इसमें रोड में फंसे रहता है, तो इसको अच्छे से टाइट कराते हैं अभी। तो यहाँ पर 10-11 का पाना लगता है, आपको पता ही है, हम आपको बताए थे टी पाना। तो अभी टाइट कर रहे हैं अभी, और देखिए फुल टाइट इसको करेंगे अभी। बिल्कुल लूज कनेक्ट नहीं रखेंगे, हिलने का बैलेंस बिल्कुल बनाने नहीं देंगे। ये पंखा ऐसा हिल रहा है ना, वो हिलना नहीं चाहिए अभी। देखिए यहाँ पर अभी जो तेज़ जो है ये काम कर रहा था, पंखे का ऐसा मुंडी हिल रहा था। तो हिलने का कारण आपको बताऊँ, ये जो पंखे जो हिल रहा था ऐसा, तो उसके कारण जो है कट जाता है वहाँ का जो नट है, उसको अच्छे से गया। और काफ़ी भूख लग रहा है तेज को, और क्योंकि लेट हो गया ना अपने को टाइम, तो ये हो गया। पंखे जो हमारा लगाना था वो भी फिटिंग कर दिए, और अभी ऑन करके अभी देखने वाले हैं। यहाँ पर हमारा स्विच है बोर्ड, और ऑन करेगा जस्ट, और आपको दिखाते हैं। बंद कर उसको, बंद करना, बंद करके देखिए उसको। देखिए पहले आपको बता दें क्या प्रॉब्लम था। अभी जो वीडियो पहले से देख रहे हैं ना, उनको मैं आपको पहले बता दें, स्टार्टिंग से जो वीडियो देखे होंगे बिल्कुल स्किप नहीं किए हैं, उनको पता चल गया क्या प्रॉब्लम था और कैसा सॉल्व किया हमने। ऑन कर पंखे को, जैसे ही पंखे ऑन कर देते थे काफ़ी ज़ोर से झटका लगाता था। हम लोग पंखे लगाने के बाद देखिए यहाँ पर हिलना डुलना सब बंद हो चुका, और जो पंखे का हम लोग बंद चालू कर रहे थे ना, तो पूरा पंखे का हिल रहा था, तो वाइब्रेट भी हो रहा था, आवाज़ भी ज़्यादा काफ़ी आ रहा है।
तो हल्का सा पंखा अभी भी लगाने के बाद जो है बजाज कंपनी का, और उसके लगाने के बाद हल्का सा भी। दोस्तों आज की वीडियो में आपको समझ आया किस तरीके से पंखे का जो है प्रॉब्लम हम लोग सॉल्व किए। वहाँ पर पंखे हिल रहा था, पूरा अनबैलेंस था, और केलेम का रबड़ ख़राब था, तो पूरा पीओपी काट के पूरा हम लोग चेंज कर दिए। फाइनली इसका पूरा हो चुका। और दोस्तों वीडियो कैसा था कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। दोस्तों वीडियो अच्छे लगा तो चैनल को जल्दी सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि कमलेश इलेक्ट्रिकल का रिपेयरिंग वीडियो आपको मिलते रहे। और चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। थैंक यू।